So hello friends, welcome back again with our fresh new video. Stop exercising hard, start exercising smart. ये बहुत जरूरी चीज है। आप में से बहुत लोग ऐसे हैं, जो लोग वीडियोस देख रहे हैं, आप में से बहुत लोग ऐसे हैं जो एक्सरसाइज रेगुलर बेसिस पे करते हैं। आप में से ऐसे भी बहुत लोग हैं जो 3 टाइम डेली एक्सरसाइज करते हैं। तो इसका मतलब क्या है? आप बहुत हार्ड एक्सरसाइज करते हो, आप अपना पूरा जान लगा दे रहे हो, लेकिन यहां पे एक चीज लैक कर रहा है, दैट इज योर स्मार्ट वर्क। ठीक है, ये बहुत जरूरी चीज है। यहां पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहता हूं, आप समझ जाएंगे। जैसे कि आप 10th के लिए बोर्ड देंगे, ठीक है, तो उसमें हर सब्जेक्ट का सिलेबस होता है कि नहीं? जैसे कि मैथ्स का अलग सिलेबस है जिसमें आपका मेंसुरेशन रहेगा, ज्योमेट्री रहेगा, ठीक है। तो अगर आप सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं पढ़ेंगे एंड उसके बाहर पढ़ेंगे तो फिर क्या होगा? एग्जाम्स में आपका हाल, मार्क्स मिलेगा आपको? नहीं मिलेगा। आपको क्या करना होगा? सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है। जैसे कि मेंसुरेशन, अब मेंसुरेशन में क्या क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, आप उस तरीके से पढ़ेंगे। अगर आप उससे बाहर पढ़ेंगे तो क्या होगा? आप एक भी चीज़ कर नहीं पाओगे एंड आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। तो बस मैथ्स के लिए हार्ड वर्क करने से नहीं होगा। यार मेरे को मैथ्स में 20 नंबर कैसे मिल गया? मैं तो पूरा दिन पढ़ता था, सुबह से लेके रात तक पढ़ता था यार, एक भी ऐसा सम नहीं है जो मैं प्रॉपरली कर सका। बहुत टफ क्वेश्चन था, ठीक है, मैं पूरा दिन यार पढ़ता था, यार मैथ्स बहुत ज़्यादा हार्ड है, मेरे से मैथ्स नहीं होगा। उसमें स्मार्ट वर्क था कि नहीं? क्या आपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ा है? इसके बाद मैं आपको और एक एग्जांपल देना चाहता हूं। सपोज आप मेंसुरेशन पढ़ रहे हैं, ठीक है, बुक से आप पढ़ने का ट्राई कर रहे हैं, आप समझने का ट्राई कर रहे हैं, लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है। मेंसुरेशन आपको समझ में नहीं आ रहा है, आप बहुत ट्राई कर रहे हो, एग्जाम्पल्स देख रहे हो, फिर आप थ्योरी पढ़ रहे हो, लेकिन मेंसुरेशन आपको समझ में नहीं आ रहा है एंड 4-5 दिन, 1 हफ्ता आप उसमें लगे हुए हैं मेंसुरेशन के पीछे। आप बुक्स का थ्योरी पढ़ रहे हो, आप एग्जाम्पल्स देख रहे हो, फिर भी आप समझ नहीं पा रहे हैं। तो आप हार्ड वर्क कर रहे हैं, आप टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप ध्यान से करने का ट्राई कर रहे हैं, लेकिन हो नहीं पा रहा है। तो यहाँ पे स्मार्ट वर्क क्या होगा? स्मार्ट वर्क क्या होगा कि आप यूट्यूब खोलो, कोई अच्छा जो टीचर रहेगा जो यूट्यूब में पढ़ा रहा होगा, ठीक है, उसका वीडियोस देखो, वहाँ से समझने का ट्राई करो। फिर अगर उसका वीडियो से आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप स्विच करो किसी और टीचर के पास, ठीक है, जो उसी चीज़ को पढ़ा रहा है, ठीक है। तो ये स्मार्ट वर्क, जो चीज़ आप 7 दिन में नहीं कर पाए वो चीज़ में भी आप 1 घंटा में, 2 घंटा में कर लेंगे। सो दिस इज स्मार्ट वर्क। उसी तरीके से आप हाइट बढ़ाने के लिए एक्सरसाइज कर रहे हैं, लेकिन आपको जरूरी चीज़ करना है। हाइट बढ़ाने के लिए जो पैटर्न है आपको उस तरीके से करना है। हाइट बढ़ाने के लिए क्या क्या चीज़ मैटर करता है, सबसे पहले आपको वो चीज़ सोचना है एंड वही सब चीज़ करना है। उसके साथ साथ आपने एक्सरसाइज कर लिया, पूरा बॉडी को तोड़ लिया। बहुत लोग क्या करते हैं, बॉडी को तो पूरा तोड़ लिया एकदम, ठीक है, पूरा तोड़ लिया, जब खाने का टाइम आता है कुछ भी नहीं खाता है, ठीक है, बॉडी को कुछ भी नहीं मिलता है, ठीक है, थोड़ा बड़ा खा लेता है, फिर सोचता है कि यार मेरे पास तो पैसा नहीं है, एक्सरसाइज चलो कर लिया। लेकिन ऐसा करने से होगा? जितना एक्सरसाइज करना इंपॉर्टेंट है उतना डाइट भी इंपॉर्टेंट है। जितना ज़्यादा एक्सरसाइज करोगे उतना ज़्यादा न्यूट्रिशन पे फोकस करना पड़ेगा। सपोज आपके पास बजट नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी बजट नहीं है, आप 2 घंटा एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो 2 घंटा एक्सरसाइज कर रहे हैं तो बॉडी को तो आप 2 घंटा तोड़ रहे हैं ना। तो अगर आप वैसा डाइट नहीं लेंगे तो आपका बॉडी कहाँ से रिकवर करेगा? उससे अच्छा ये है कि आप 15 मिनट एक्सरसाइज करो एंड वो वाला डाइट फॉलो करो। जितना हो सके रिजल्ट मिलेगा, उतना अच्छा नहीं मिलेगा लेकिन उससे अच्छा मिलेगा। 2 घंटा तोड़ने से अच्छा आप 15 मिनट करो एंड जितना हो सके घर में जो डाइट मिल रहा है उसको लो। अगर आपका डाइट सही नहीं है, ज़्यादा तोड़ने से नहीं होता है। बहुत लोग क्या करते हैं, मैं बोलता हूँ कि जिम जाओ, तो खाली जिम करता है, बाकी और कुछ नहीं करता है, अदर एक्टिविटीज़ पे फोकस नहीं करता। फिर बोलता है मैं तो जिम जा रहा हूँ, मेरा हाइट क्यों नहीं बढ़ा? यार जिम करने के बाद प्रॉपर एक स्ट्रेचिंग रूटीन फॉलो करना होता है, बिफोर स्लीप एक स्ट्रेचिंग रूटीन फॉलो करना होता है। खाली जिम पे भी डिपेंडेंट नहीं रहना है, जिम के साथ साथ थोड़ा अदर फिजिकल एक्टिविटीज़ पे इन्वॉल्व रहो, जैसे कि अपना फेवरेट स्पोर्ट्स खेलो, साइकिलिंग करो, स्विमिंग करो,
बीच बीच में रनिंग करो, बीच बीच में वॉकिंग करो, ठीक है, जंपिंग एक्सरसाइज बीच बीच में करो। जिम के साथ आपको सराउंडिंग में अदर चीज़ भी करना है, वैराइटीज़ ऐड करना है, वैराइटीज़ ऑफ एक्टिविटीज़, ये आपको हेल्प करेगा। एंड उसके साथ साथ आपको ये भी देखना है कि मेरा बॉडी अगर कमज़ोर है तो इसके लिए क्या सप्लीमेंट लेना पड़ेगा, तब सप्लीमेंट आपको बहुत फ़ायदा करेगा, ठीक है। उसके बाद डाइट आपको उसी के अकॉर्डिंग सिलेक्शन करना है, जैसा एक्सरसाइज वैसा डाइट, फिर आपको अपना बॉडी टाइप भी देखना है, तो उस तरीके से आपको करना है। अभी सपोज किसी का बॉडी में बहुत ज़्यादा फैट है तो उसको HIIT भी ऐड करना है, उसके साथ साथ वेट ट्रेनिंग भी करना है, बिकॉज इसको फैट भी लूज़ करना है, मसल भी गेन करना है, हाइट भी बढ़ाना है, ये तीनों चीज़ करना है। अब जो पतला दुबला है उसको थोड़ा मसल मास कौन करना है, अपना वजन बढ़ाना है। तो हर किसी का वर्कआउट रूटीन भी तो अलग होता है, ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको वर्कआउट करना है, जैसा आपका बॉडी टाइप वैसा एक्सरसाइज करो, जो तो किसी का छाप दिया कर दिया वैसा नहीं, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग करो, ठीक है। एंड बाय टाइम नॉलेज गेन करने का ट्राई करो। अगर आप हाइट नहीं बढ़ा पा रहे हैं फिर आप मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग भी ले सकते हो हाइट बढ़ाने के लिए। उसके लिए आप मेरा मेल ID पे कांटेक्ट करिए। ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है थ्रू व्हाट्सएप चैट फैसिलिटी, जहां पर आपको आपके बॉडी टाइप के अकॉर्डिंग डाइट प्लान, वर्कआउट प्लान दिया जाएगा, क्या क्या सप्लीमेंट चाहिए, फुल डे क्या करना है, ये सारा चीज़ आपको बताया जाएगा। साथ ही साथ वीक का एंड में मैं आपका रिपोर्ट चेक करता हूँ, प्रोग्रेस रिपोर्ट। हर वीक का एंड में एक दिन मैं आपको चेक करता हूँ, ठीक है, डेली नहीं चेक करते हैं। उसके साथ साथ जब स्टार्टिंग में प्लान दूंगा तो आपको समझा दूंगा कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। तो इस तरीके से ट्रेनिंग दिया जाता है एंड आप मेरा गाइडेंस के अंदर रहते हो। एंड ट्रेनिंग इज प्रोवाइडेड थ्रू व्हाट्सएप चैट फैसिलिटी, नॉट कॉल फैसिलिटी। तो जिनको भी ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है हाइट बढ़ाने के लिए, फिर आप मेरा मेल ID पे जरूर कॉन्टेक्ट करिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड करना चाहता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। अंटिल पीस बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।